Hello everyone, welcome to Maths by Rishi. We are doing revision for term 1 and we are in the middle of calculus, which has a weightage of 17 marks out of 40 marks. Certainly a very, very important topic. In the last class, we did the concept and some questions on continuity and differentiability. In this class, we will be focusing on a number of questions and with a special emphasis on the type of questions that can be there in assertion and reasoning. Okay, so let's make a start. This is a question fx has been given to us and we are supposed to find this is discontinuous at only 1 point, 2 points, 3 points, none of the above. How do you check discontinuity? Wherever the function is not defined, at those points it is discontinuous in its original form. Remember that the function in its original form. I mean, no mathematical manipulations. Okay, like what do I mean? This function fx is 4 minus x square. The denominator, if you take x common, that would be 4 minus x square again. So if you, you know, intend to cancel this and you say that this is equal to 1 by x, so mathematically it can be correct. Okay, I mean, if we just look into the mathematical operations, it can be correct, but we have changed the original form, right? If I look into the original form, I realize that this function won't be, you know, continuous at 0, at plus 2, and at minus 2. I realize that, right? Whereas if I look at the modified form, what is my conclusion? It is not defined, only at 0. Okay, so what has to be the correct answer? I said whenever you are looking at these questions, you always look at what angle? That in its original form without any manipulation. Okay, so this function is discontinuous at how many points? At 3 points. What are those points? 0, plus 2, and minus 2. I hope that's clear. In case there is any doubt, please don't hesitate, put it in the chat box. Okay, moving on. The next question that we have is fx is equal to sine x, then it is differentiable everywhere. No, we realize that any function, right? It is continuous. Yes, it is continuous. Any mod function, any composite function is always continuous until and unless it is tan x. Yes, tan x is not continuous at pi, any odd multiple of pi by 2, right? But in this case, this is sine x, so it is continuous. Continuity ke baare mein to koi tension leni hi nahi. Theek hai? Okay, to karna kya? Sirf differentiability ke baare mein thoda dhyan se sochna hai. It is differentiable everywhere? No, I need to check that. Continuous everywhere? Certainly yes, but not differentiable at n pi. Okay, we don't know. We'll check that. Achha, aur kya? Continuous everywhere, but not differentiable. Achha, theek hai, theek hai, theek hai. Continuous to khair sab jagah hoga. Matlab B, D, B aur C mein se koi ek sahi hone ke chances hain. To sabse pehle kaam mujhe kya karna chahiye? सबसे पहला काम हमें यह करना चाहिए कि हमें इसको यहां से हटा देना चाहिए, राइट? मतलब मॉड को यहां से हटा देना चाहिए, ठीक है? अब जो इंटरवल्स दे रखे हैं वहीं पे देखो, जैसे n पाई की बात हो रही है, कहां पे बात हो रही है? n पाई तक, n पाई मतलब कितना हो गया? पाई, 2 पाई, 3 पाई एंड सो ऑन, ठीक है? n बिलोंग्स टू इंटीजर. तो मैं सबसे पहले यह देखूंगा कि दिस विल बी इक्वल टू sin x, है ना? दिस विल बी इक्वल टू व्हाट? sin x. कहां से कहां तक बताओ? x जब हमारे पास 0 से लेकर के पाई तक होगा तो साइन हमारे पास पॉजिटिव होता है, बिकॉज वेयर इट इज इन द फर्स्ट एंड सेकंड क्वाड्रेंट. 0 से पाई बाय 2 फर्स्ट क्वाड्रेंट, पाई बाय 2 से पाई दैट इज द सेकंड क्वाड्रेंट, ठीक है? सिमिलरली अगर मैं एक क्वाड्रेंट आगे जाता हूं, यानी कि मैं पहुंच जाता हूं थर्ड और फोर्थ क्वाड्रेंट में, तो मेरे पास x जो है ये पाई से लेकर के 2 पाई तक होगा और ये वैल्यू मेरे पास कितनी आएगी? माइनस साइन x. डोंट यू थिंक सो? यस, क्योंकि वन नेगेटिव है तो माइनस का ओपन करेंगे तो मॉडुलस विल गिव अस अ पॉजिटिव आउटपुट. ओके, आई होप यू गेट दैट. तो मैं सबसे पहले क्या कर रहा हूँ? मैं इसको चेक कर रहा हूँ. आई एम चेकिंग इट. ओके, तो मैंने इसको रियलाइज किया. अच्छा भाई, यहाँ तो डेफिनेशन चेंज हो रही है. अगर डेफिनेशन चेंज हो रही है तो यहाँ पे क्या डिफरेंशियबल होगा क्या? नहीं होगा. क्यों? देखो, अगर तुम एफ डैश एक्स देखते हो, एफ डैश एक्स, तो तुम्हारे पास इधर आएगा कॉस एक्स और इधर आएगा माइनस कॉस एक्स. तुम अगर पाई पे एल एच डी लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव चेक करोगे तो वैल्यू कितनी आ जाएगी? माइनस वन. और आर एच डी अगर देखोगे तो माइनस का माइनस वन कितना? प्लस वन. सो एल एच डी एंड आर एच डी दे आर डिफरेंट. दैट सिंपली मींस दैट बी इज द एब्सोल्युटली करेक्ट आंसर. ठीक है, मैं अब इसमें सी ऑप्शन चेक करना सही नहीं समझता हूं. आई विल गो विद ऑप्शन नंबर बी. लेट मी नो इफ इट इज फाइन. गिव मी अ यस और नो इन द चैट बॉक्स. डू दैट फास्ट, जल्दी से बताओ. ठीक है, फैंटास्टिक, बहुत बढ़िया, वेल डन. मूव ऑन,
लेट्स टेक अप द नेक्स्ट वन। बहुत सारे क्वेश्चन है आज डिस्कस करने को, राइट? आज सारा फोकस क्वेश्चन डिस्कशन पे है। अब क्या है, फिर से हमारे पास एक फंक्शन है cos x माइनस sin x, ये बार बार मिलने वाला फंक्शन है और कहीं ना कहीं इसमें तुम्हारी ट्रिग्नोमेट्री की अंडरस्टैंडिंग मैटर करती है, राइट? ये वाली बात मैंने पहले भी बताई होगी बट एक बार फिर से यहाँ रिपीट कर रहा हूँ इनकेस किसी ने पहले ध्यान नहीं दिया। यू मस्ट फोकस नाउ। cos x का ग्राफ कैसा होता है? ऐसा फॉलिंग होता है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में नीचे की तरफ आता है, जीरो पे मैक्सिमम वैल्यू होती है, पाई बाई टू आते आते जीरो हो जाती है। ऑन दी अदर साइड sin x का ग्राफ कैसा होता है? जीरो पे मिनिमम वैल्यू होती है, पाई बाई टू होते होते मैक्सिमम पहुंच जाता है। ये दोनों कहाँ पे इंटरसेक्ट करते हैं? पाई बाई फोर पे इंटरसेक्ट करते हैं। इस तरह के केसेस में आपको ये समझने की जरूरत है कि जब ये f डैश पाई बाई थ्री की बात कर रहे हैं तो पाई बाई थ्री कहाँ पे आएगा? 60 डिग्री, 45 से आगे, यहाँ पे। यहाँ कौन सा बड़ा है, साइन बड़ा है कि कॉस बड़ा है? साइन बड़ा है। तो इसको तुम, ये जो एफ एक्स है, सबसे पहले इसको रीडिफाइन करोगे, राइट? कि एफ एक्स तुम्हारे पास कितना हो जाएगा? दिस वुड बी साइन एक्स माइनस कॉस एक्स, कहाँ पे? पाई बाई थ्री पे, ठीक है? तो ये छोटी सी बात अगर तुम्हें समझ में आती है तो ये क्वेश्चन बिल्कुल इजी है किसी के लिए भी। तो इसमें ट्रिकोनोमेट्री इंपॉर्टेंट है, डिफरेंशिएशन तो इसको कोई भी कर लेगा, है ना? साइन एक्स की कितनी हो जाएगी बताओ? कॉस एक्स हो जाएगी, और कॉस एक्स की कितनी हो जाती है? प्लस साइन एक्स हो जाएगी, बिकॉज माइनस साइन एक्स मिलेगा, है ना? तो अब यहाँ पे तुम अगर ये पाई बाई थ्री यानी कि 60 डिग्री रखोगे तो कितना हो जाएगा? दिस विल बी 1 बाई टू एंड दिस विल बी रूट 3 बाई टू। द ऑप्शंस आर रियली क्लोज, राइट? नाउ द ऑप्शंस आर नॉट क्लोज, है ना? ऑप्शन इतने क्लोज भी नहीं है, लेकिन हाँ अगर आपने इसको कॉस एक्स माइनस साइन एक्स की तरह ओपन करा होता तो वैल्यू कितनी हो जाती? तो वैल्यू आपके पास हो जाती आई थिंक रूट 3 बाई टू माइनस हाफ, है ना? ऐसा कोई ऑप्शन फिलहाल नहीं दिख रहा है तो शायद आप नन ऑफ दीज मार्क कर देते, ठीक है? तो बी केयरफुल एंड इन सब छोटी छोटी बातों को ध्यान रखना किस तरीके से हम लोग यहाँ पे प्लॉट कर रहे हैं, क्यों मॉडल्स को इस तरीके से रीडिफाइन किया जा रहा है। ये चीजें इंपॉर्टेंट है और बोर्ड लेवल की हैं, आगे भी हालांकि काम आती हैं, ऐसा नहीं है कि कॉम्पिटिशन पे इसकी इंपॉर्टेंस कम हो जाती है, बट यस ये आपके बोर्ड के बियॉन्ड नहीं है, ये बातें बोर्ड के कैटेगरी में ही हैं, ठीक है? एंड आई होप कि आप इन बातों को प्रॉपरली लिख रहे हैं, समझ रहे हैं। ओके, नेक्स्ट वन, नेक्स्ट क्वेश्चन इन द लिस्ट, द डिफरेंशिएशन ऑफ कॉस इनवर्स 5x स्क्वायर प्लस 4, इसकी वैल्यू क्या होगी? ठीक है भाई, ज्यादा मुश्किल तो नहीं है। अब सबसे पहले क्या पता होना चाहिए? सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि कॉस इनवर्स x की डिफरेंशिएशन कितनी होती है। आई होप आप में से कुछ लोगों को तो पता हो, कितनी होती है? माइनस 1 अपॉन अंडर रूट ऑफ 1 माइनस एक्स स्क्वायर। इफ यू नो इट फैंटास्टिक, इफ यू डोंट नो इट यू शुड राइट इट नाउ, ठीक है? यहीं पे आपको ये भी पता होना चाहिए कि अगर आपके पास ये साइन इनवर्स एक्स होता तो इसकी इंटीग्रेशन सेम रहती है, बस प्लस का हो जाता है 1 माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है भाई? ध्यान रखें, ओके ओके, बहुत बढ़िया। अब इसमें क्या करें, कॉस इनवर्स कुछ है, कोई बात नहीं, रिलैक्स रहते हैं आराम से टेंशन के बिना। तो एक बात तो समझ में आती है कि डिनोमिनेटर कुछ ऐसा दिखेगा, डिनोमिनेटर कुछ ऐसा दिखेगा, है ना? क्योंकि यहाँ पे क्या है, एक तो कॉस इनवर्स एक्स पता होना चाहिए तुम्हें, और एक और बात क्या पता होनी चाहिए कि अगर कोई भी कंपोजिट फंक्शन है, एफ ऑफ जी एक्स है, राइट, एफ ऑफ जी एक्स है, तो इसकी इंटीग्रेशन कितनी होती है बच्चों? एफ डैश जी एक्स इंटू जी डैश एक्स, ठीक है ना? दैट इज हाउ। सो एफ डैश जी एक्स विल गिव मी दिस वैल्यू विद नेगेटिव साइन एंड 5x स्क्वायर प्लस 10, व्हेन दिस वन इज डिफरेंशिएटेड यू गेट एग्जैक्टली 10x, सो सर्टेनली सी इज एब्सोल्युटली करेक्ट आंसर, ठीक है? आई होप यू आर गेटिंग ऑल दिस। ओके, मूविंग ऑन, y is equal to log of x raised to the power x, what is dy by dx? So first thing is always, wherever possible it is, to simplify the function, to simplify and only then differentiate, okay? You must simplify that. So I would be rewriting it as y is equal to x log x, x log x. And now I would like to differentiate this. So now the product rule will come into play. Differentiating x, I'm left with a log x. Keeping x as constant and differentiating log x, I get 1 by x. So dy by dx is coming out to be log of x plus 1.
Unfortunately, we don't have any such option, right? No such option exists. So is that all wrong? No. We should remember some properties of log. One can be expressed as log of E. Let's not forget, whenever the base is not mentioned in any calculus question, the base has to be taken as E. Okay, that is a natural log. So now log A plus log B is what? Log A into B. So the answer should be log of E into X. That should be the answer, which is available in option number P. I hope you get that. Okay? Batao. Agla sawal batao. Next question. Y is given as this. It's a previous year question. 2020 mein pucha ja chuka hai. Right? Just, I think, last to last year. Okay? Isme board hua tha. Is baar to board hi nahi hua na. 21 mein to board nahi hua tha. Last board hua tha. Usme ye question pucha gaya hai. And you have to find the second order derivative of this function. Kitna hoga? Kya kiya jaye? Kuch nahi karna yaar. Differentiate kar lena aur kya karna hai? Ye dekho. Dy by dx kitna hoga? Batao. Relax ho karke. Theek hai? Ek to 5 aana hi hai. Hai na? Because chain rule lagayenge. Aur e ki power 5x ho jayegi. Achha. Isse mujhe minus 5 milega. Koi baat nahi. Minus 5b. E ki power minus 5x. Koi chakkar hi nahi. एक बार और डिफरेंशिएट करना ही पड़ेगा तो ठीक है भाई कर डालते कोई चक्कर नहीं डी टू वाई ओवर डी एक्स स्क्वायर कितना हो गया 5 5 25 25 ए की पावर 5x और माइनस 5 करूंगा तो ये भी प्लस 25 हो जाएगा ना प्लस 25 बी ई की पावर माइनस 5x बहुत बढ़िया अगर मैं 25 को बाहर ले जाऊं तो क्या ये एग्जैक्टली वाई नहीं दिख रहा तो व्हाट इज द आंसर द आंसर हैज टू बी 25 y a option theek hai na I hope it is theek hai okay aur agar koi doubt hai to you can use the chat box okay let's see this one agar y ki itni si value hai to bata raha hai dy/dx kya hoga ab ye kuch standard forms hai aur mujhe lagta hai ki isme to aap logo ko comfortable hona hi chahiye to kya kar rahe hain aise question mein sabse pehle to isko rewrite kar lena chahiye hai na kaise express kar sakte hain isko y is equal to x raised to the power 5 Because ये ऊपर कुछ और नहीं है ना सेम चीज चलती जा रही है तो ये y के बराबर because infinite dot dot का मतलब क्या है infinite it is going till infinite ठीक है तो यहाँ पे ये ऐसा एक्सप्रेस हो जाएगा अब इसमें dy by dx बोल रहे तो या तो डायरेक्टली डिफरेंशिएट कर दो या इट इज एडवाइजेबल कि एक बार log log ले लो ठीक है तो अगर log लोगे तो क्या हो जाएगा ये हो जाएगा log of y is equal to y times log of x and now I would like to differentiate it with respect to x as the question has been asked to get dy by dx So let me differentiate with respect to x. Log of y will give me a y along with dy by dx. Right? On the right hand side, when I differentiate y, I get dy by dx. And log of x is kept as it is. Next time I keep y as it is and I differentiate log of x, which is 1 by x, as I'm differentiating with respect to x. Okay? So dy by dx ko hume separate karke likhna hai, taki hum answer ko simplify karke bata sakein. To theek hai bhaiya. ये रहा आपका डीवाई बाई डी एक्स ये है 1 अपॉन वाई माइनस लॉग ऑफ एक्स इज इक्वल टू वाई अपॉन एक्स ठीक है अब क्या करें अब कुछ नहीं करना है आपको क्वेश्चन ही खत्म हो गया राइट तो डीवाई बाई डी एक्स आपके पास कितना आ गया यहाँ पे थोड़ा सा ये एक्स वाई के फॉर्म में लिख लो बिकॉज ऐसा ऑप्शन दिख नहीं रहा तो लिख लो ऐसा ठीक है तो मैं क्या करूँगा मैं लिखूंगा इसको अगर मैं वाई एलसीएम ले लूँ वाई अगर एलसीएम ले लूँ तो ये ऊपर वाई स्क्वायर हो जाएगा ना अच्छा ठीक है भाई ये हो गया वाई स्क्वायर और नीचे हमारे पास एक्स बना रहा और इधर जो ऊपर न्यूमरेटर है ये इधर आके क्या हो जाएगा डिनोमिनेटर में आ जाएगा विच विल बी वन माइनस वाई लॉग एक्स वन माइनस वाई लॉग एक्स क्या ऐसा कोई ऑप्शन दिख रहा है क्या वाई स्क्वायर एक्स वाई लॉग एक्स एक परफेक्ट ऑप्शन हमें दिख रहा है कहाँ पे ऑप्शन नंबर बी में ठीक है आई होप यू आर गेटिंग इट एंड इट इज नॉट टू फास्ट राइट आई होप दैट बिकॉज आपको पता है पहली क्लास में स्पीड थोड़ी सी स्लो रखता हूँ सेकेंड क्लास में जो अपनी पैसेंजर ट्रेन होती है वो एक्सप्रेस ट्रेन बनने की कोशिश करती है हैं लेकिन कैसे बन पाएगी जब तक आप साथ में सहयोग नहीं दोगे लेट्स सी ओके दिस इज द मेन रीजन आज की क्लास का शायद मैं सबसे ज्यादा फोकस यहीं पे रखना चाहूंगा असर्शन रीजनिंग वाले क्वेश्चन ठीक है तो चलो देखते हैं कैसे क्वेश्चन हैं और इसको कैसे करना होता है राइट ध्यान रखना पेपर डिफिकल्ट नहीं आएगा ठीक है तुम्हें सिर्फ इतनी सी बात ध्यान रखनी है कि जो नए टाइप के क्वेश्चन जो पहले बोर्ड में नहीं आए राइट असर्शन रीजनिंग आईआईटी में तो देते ही हैं है ना और भी कई एग्जाम्स में देते हैं तो
बस तुम्हें उसको करने का तरीका पता होना चाहिए। जैसे देखो मैं कोशिश करूंगा इसके सारे एलिमेंट्स डिस्कस करूं, ठीक है। इंस्ट्रक्शंस अगर आप इसको पहली बार कर रहे हैं तो एक बार पढ़ लीजिएगा, ये स्कैन कॉपी है राइट, वहां पे कुछ जो भी क्वेश्चन नंबर है अकॉर्डिंगली लिखा रहेगा। क्या लिखा हुआ है, ईच ऑफ द क्वेश्चन हैज फोर ऑल्टरनेटिव चॉइसेस, एनी वन विच इज द करेक्ट यू हैव टू सेलेक्ट वन ऑफ द कोड्स, ठीक है। ए कब सेलेक्ट करोगे, व्हेन असर्शन, ए का मतलब क्या है असर्शन, ठीक है, व्हेन असर्शन इज ट्रू एंड द रीजन इज ट्रू, एंड आर दैट मीन्स रीजन इज अ करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ ए, यानी कि आर और ए में एक रिलेशन है, ठीक है, आर और ए में एक आपके पास एक कनेक्शन होना चाहिए, सही कनेक्शन होना चाहिए। बी कब मार्क करोगे, जब ए ट्रू है आर ट्रू है और आर और ए में कोई रिलेशन नहीं है तो तुम बी मार्क करोगे, इंडिविजुअली दोनों सही है लेकिन इनमें आपस में रिलेशन नहीं है तो बी, रिलेशन है तो ए, ठीक है। अगर assertion ट्रू है और रीजन फॉल्स है तो सी, और अगर assertion फॉल्स है और रीजन ट्रू है तो डी। देखो अब स्टेप्स देखना कैसे करेंगे। द फंक्शन एफ एक्स इज इक्वल टू क्यूब रूट ऑफ एक्स इज कॉन्टिन्यूअस एट ऑल एक्स एक्सेप्ट एक्स इज इक्वल टू जीरो, फॉल्स, दिस इज ट्रू ऑलवेज, राइट, दिस इज ऑलवेज ट्रू, ठीक है। तो ये क्या कह रहे हैं कि ये जो है हर जगह पे कॉन्टिन्यूअस नहीं होगा, नहीं, ये तो हर जगह कॉन्टिन्यूअस होगा, इट इज कॉन्टिन्यूअस, ठीक है। अच्छा जी, द फंक्शन एफ एक्स इज इक्वल टू जी आई एफ ग्रेटेस्ट डिजिट फंक्शन ऑफ एक्स इज कॉन्टिन्यूअस एट एक्स इज इक्वल टू 2.99, एब्सोल्युटली करेक्ट, इट इज कॉन्टिन्यूअस। व्हाई इज इट कॉन्टिन्यूअस, क्योंकि हमें मालूम होना चाहिए ग्रेटेस्ट डिजिट फंक्शन सिर्फ इंटीग्रल पॉइंट पे डिसकॉन्टिन्यूअस होता है, क्योंकि अगर तुम्हारे पास कोई भी इंटीजर है तुमने उसमें कुछ एक छोटी सी चीज ऐड की है, जैसे तुम अगर बोलो कि सर इसमें अगर मैं 0.01 ऐड कर दूं, भाई 0.013 के रिस्पेक्ट में बहुत बड़ा है, वो छोटा नहीं है, तुम क्या ऐड करोगे h, h is which is infinitely small, it's 0.00001, ठीक है। तो तुम अगर वो ऐड करते हो तो इट विल रिमेन 2.99900001 which won't take it to 3, तो उसका जब तुम jf लोगे तो कितनी वैल्यू आएगी, तुम्हारे पास 2 ही वैल्यू आएगी, और सबट्रैक्ट करोगे तब भी 2 आएगी, तो इज इट कॉन्टिन्यूअस, यस। सो इसमें मुझे क्या आंसर मार्क करना चाहिए, assertion is false and reason is true, I'll go with option number D, आपस में कोई कनेक्शन तो है ही नहीं तो मतलब ही नहीं बनता, ठीक है। और क्वेश्चंस करते हैं ताकि हम इसको और बेहतर तरीके से समझ सके, डिफरेंट क्वेश्चंस करते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे क्या बोला कि fx, ये हमारे पास ऐसा है fx is continuous at x is equal to 1, ये क्या कह रहा है कि fx हमारे पास कॉन्टिन्यूस होगा, ठीक है। तो कॉन्टिन्यूस होने के लिए LHL RHL बराबर होना चाहिए, है ना। तो देखते हैं इसका अगर मैं LHL देखूं, अगर मैं LHL देखूं तो LHL 1 से नीचे है तो ये साइन पाई तो जीरो हो जाएगा, LHL भी जीरो है, ठीक है, बहुत बढ़िया। और अगर मैं RHL देखूं, x इज इक्वल टू 1 मैंने यहाँ पे रखा तो ये कैसा आ रहा है, x इज इक्वल टू 1, देखो थोड़ा सा इसको मैं लिख के करना चाहूँगा, लिमिट एक्सटेंडिंग टू 1 एंड दिस इज साइन ऑफ x माइनस 1 अपॉन x, है ना, अपॉन x, ओके। अगर मैं यहाँ पे 1 रख देता हूँ तो ये साइन जीरो अपॉन 1 होगा विच इज डिफाइंड, तो यस ये भी जीरो हो रहा है, ठीक है। तो मेरे पास ये वाली चीज क्या है, ये वाली चीज ट्रू है कि फॉल्स, ये कह रहे डिसकॉन्टिन्यूस है, ना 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 डिसकॉन्टिन्यूस नहीं है, इट इज कॉन्टिन्यूस, है ना, दिस इज कॉन्टिन्यूस एट एक्स इज इक्वल टू 1, एक्स इज इक्वल टू 1 पे सब कुछ ही अगर मेरे पास जीरो आ रहा है, LHL इज जीरो, RHL इज जीरो, वैल्यू ऑफ द फंक्शन इज गिवन एज जीरो, सो सर्टेनली इट इज कॉन्टिन्यूस, तो मैं इसको क्या बोलूंगा, मैं इसको फॉल्स बोलूंगा, द असर्शन इज फॉल्स, ओके। व्हाट अबाउट द रीजन, एफ ऑफ 1 इज 0, ओके, इफ दिस इज द फंक्शन एफ ऑफ 1 इज 0, एब्सोल्युटली करेक्ट, ये तो देर गिवन ही है ना। तो यहाँ पे मुझे क्या बोलना चाहिए, ये हमारे पास ट्रू हो गया, राइट, और क्या इसमें आपस में कोई रिलेशन, कहीं मतलब ही नहीं बनता, तो मैं क्या बोलूंगा, इसमें मुझे बोलना चाहिए असर्शन फॉल्स और रीजन ट्रू। फॉर्चुनेटली यहाँ पे भी आंसर हमारे पास कितना आ रहा है, डी आ रहा है, ठीक है। आओ और क्वेश्चंस देखेंगे, और अगर कोई डाउट है तो बोलो, चैट बॉक्स यूज करो, मुझे बताओ। असर्शन क्या कह रहा है कि डी बाई डी एक्स ऑफ ई की पावर साइन एक्स इज ई की पावर साइन एक्स इंटू कॉस एक्स, एब्सोल्युटली करेक्ट, ठीक है, चेन रूल लगाएंगे हमारे पास ये वैल्यू आ जाएगी, ओके, डी बाई डी एक्स ऑफ ई की पावर एक्स इज ई की पावर एक्स, बिल्कुल सही है। अब दोनों सही है, अब सोचना है ए या बी, तो अगर दोनों में रिलेशन है तो ए, और अगर रिलेशन नहीं है तो बी, ठीक है, तो मुझे क्या बोलना है, ए, क्या बोलना है, ए, e की पावर x की बात हो रही है, e की पावर sin x है, राइट, r इज द
करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ ए, एब्सोल्युटली करेक्ट। ठीक है, सीधी सीधी बात है, कैसे सोचोगे, अगर हमें सही रिलेशन मिल रहा है, सही रिलेशन, ठीक है, तो ए, और अगर रिलेशन नहीं मिल रहा है तो बी, सिंपल। ठीक है, आइए इस पे और क्वेश्चंस देखते हैं। लेट्स प्रोसीड टुवर्ड्स सम मोर क्वेश्चंस। द फंक्शन एफ एक्स इज इक्वल टू कॉस ऑफ एक्स इज कॉन्टिन्यूअस फंक्शन, ये हमारे पास एक कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है, ऑलवेज ट्रू। ठीक है, ध्यान रखना ट्रिगोनोमेट्रिकल फंक्शंस में साइन कॉस हमेशा कॉन्टिन्यूअस होते हैं, चाहे तुम उसको मॉडुलस के अंदर ही बंद क्यों ना कर दो। ठीक है, इट इज ऑलवेज कॉन्टिन्यूअस फंक्शन, यस इट इज ट्रू। ठीक है, ओके, द नेक्स्ट वन दे आर सेइंग इज एफ एक्स इज इक्वल टू कॉस ऑफ मॉडुलस ऑफ एक्स इज कॉन्टिन्यूअस फंक्शन, कोई फर्क नहीं पड़ता, यस इट इज ट्रू, हमेशा कॉन्टिन्यूअस होगा। डिफरेंशियबिलिटी की बात आती तो वो चेक करने का विषय था, है ना, बट ये हमेशा ही कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है, ये बात हमें समझ में आनी चाहिए। अच्छा, आप सोचने की बात ये है, क्या इनमें कोई आपस में रिलेशन है, एक तुम्हारे पास मॉडुलस ऑफ कॉस एक्स है और एक कॉस एक्स का मॉडुलस है, कॉस एक्स का मॉडुलस है, तो फिर ऐसा कोई रिलेशन तो नहीं है इनके बीच में, है ना, जैसे वहां पे ई की पावर एक्स थी और ई की पावर साइन एक्स थी, तो वहां पे एक रिलेशन था, बट यहाँ पे इनमें बीच में कोई ऐसा रिलेशन नहीं है, राइट, तो मैं क्या बोलूंगा कि यस इट इज ट्रू बट देर इज नो कनेक्शन, सो आई वुड गो विद ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अगर डायरेक्ट कनेक्शन है तो ए, डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है तो बी, ध्यान रखना। दिस इज परहैप्स द मोस्ट कंफ्यूजिंग थिंग, ए और बी में सेलेक्ट करना इज परहैप्स द मोस्ट कंफ्यूजिंग थिंग, बट देन यू हैव टू यू नो डेवलप इट बाई डिस्कसिंग मोर एंड मोर क्वेश्चंस। ठीक है, आप मेरे क्लास के बाद अभी फिर से भी और क्वेश्चंस अपने रिस्पेक्टिव बुक से सैम्पल पेपर से करने की कोशिश करोगे, और इन केस अगर कोई परेशानी आती है तो यू नो माई व्हाट्सएप नंबर, आप वहाँ पे शेयर कीजिए और हम उसको डिस्कस करेंगे। ठीक है, इन द वेरी नेक्स्ट क्लास, लेट्स सी, आइए नेक्स्ट देखते हैं। असर्शन क्या कह रहा है कि डी बाई डी एक्स इज दिस, ओके, एंड रीजन ये कह रहा है। ठीक है, सबसे पहले डिफरेंशिएट करके देख लो, द फर्स्ट थिंग इज टू चेक द डिफरेंशिएशन इफ इट इज करेक्ट और नॉट। ठीक है, क्योंकि अगर करेक्ट हो गया तो फिर सोचेंगे कुछ, और नहीं हुआ तो फिर तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, सी और डी में से कोई एक होता है ना, अगर करेक्ट हो गया तो देखेंगे और अगर नहीं हुआ तो कोई टेंशन ही नहीं है। अच्छा अच्छा अच्छा, ये हमारे पास रूट ही है, ओके, ये कैसा है भाई, ये कैसा है, ये तो कुछ अजीब सा लग रहा है, हाँ ये मुझे ऐसा लगता है कि हमारे पास इस क्वेश्चन को करने के लिए चेन रूल लगाना पड़ेगा। एक कौन सा फॉर्म है, अंडर रूट वाला, पहला फंक्शन कौन सा है, अंडर रूट वाला, दूसरा फंक्शन कौन सा है, ई की पावर रूट एक्स, और तीसरा फंक्शन कौन सा है, रूट एक्स। सबसे पहले तुम्हें सारे फंक्शंस को ध्यान से समझना है, ठीक है, तो अंडर रूट एक्स क्या हो जाता है, 1 बाय 2 अंडर रूट एक्स, जो भी मेरे पास था एज इट इज आ जाएगा, ई रेज टू द पावर रूट एक्स। उसके बाद क्या करना है, ई की पावर रूट एक्स को डिफरेंशिएट करना है, ये कितना होगा, ई रेज टू द पावर रूट एक्स। उसके बाद क्या करना है, रूट एक्स को डिफरेंशिएट करना है, ये कितना होगा, 1 बाय 2 रूट एक्स। फैंटास्टिक, देखा जाए जरा क्या वैल्यू होती है, तो ऊपर तो ई की पावर रूट एक्स आ गया, नीचे 2 2 4 अच्छा दिखता है, और अगर मैं x को इस अंडर रूट के अंदर, बिकॉज ये भी अंडर रूट है, ये भी अंडर रूट है, तो मैं लिख सकता हूँ x into e की पावर रूट x, तो क्या ये डिफरेंशिएशन सही है, एब्सोल्युटली ट्रू, एब्सोल्युटली ट्रू। ठीक है, ओके भैया, बहुत अच्छी बात है ये तो। अब क्या आया, log ऑफ log x, ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं है, x इन्होंने ग्रेटर देन 1 का है, अच्छी बात है, तो मैं इसको डिफरेंशिएट कर डालता हूँ, है ना, तो डी बाई डी एक्स, राइट, तो सीधा डिफरेंशिएट लिखो, सीधा इसको डिफरेंशिएट करता हूँ, ओके, कितना हो जाएगा, 1 बाई लॉग एक्स, और लॉग एक्स का 1 बाई एक्स, ये भी सही है, दिस इज ऑल्सो ट्रू, दोनों ट्रू है। क्या आपस में इसमें कोई रिलेशन है, बिल्कुल भी नहीं, क्या मार्क करोगे, बी मार्क करोगे। ठीक है, आपस में क्या इसमें यहाँ कोई रिलेशन है, बिल्कुल नहीं है, रूट एक्स में ई की पावर, हालांकि ई की पावर एक्स और लॉग एक्स क्या होते हैं, इनवर्स फंक्शंस होते हैं, लेकिन यहाँ पे e की पावर x नहीं है, e की पावर रूट x, और वो भी अंडर रूट के अंदर है, तो ऐसा कोई रिलेशन नहीं है, तो मैं क्या मार्क करूंगा, b मार्क करूंगा। ठीक है ना, ध्यान रखना a और b में कंफ्यूजन होगी और तुम्हें सही तरीके से उसको डील करना है। लेट्स सी द नेक्स्ट वन, परहैप्स द लास्ट फॉर टुडे। असर्शन इज fx इक्वल टू log ऑफ x, f डबल डैश x इज -1 / x स्क्वायर। अच्छा भाई, ये तो सही लग रहा है मुझे, क्योंकि f डैश x हो जाएगा 1 / x, और इसको एक बार और डिफरेंशिएट कर डालो, तो माइनस
वन आ गया और ये एक्स स्क्वायर आ गया, तो ठीक है ये तो ट्रू है ना। एफ एक्स हमारे पास एक्स क्यूब लॉग एक्स है, तो दो बार डिफ्रेंशिएट करना है, ओके ओके नो प्रॉब्लम। सो एफ डैश एक्स प्रोडक्ट रूल लगेगा है ना, तो एक्स क्यूब का मैं लिख देता हूँ 3x² इंटू लॉग ऑफ एक्स, और दूसरी बार में एक्स क्यूब और 1/x लॉग एक्स का, तो ये मेरे पास एक्स स्क्वायर हो जाता है। ठीक है, अच्छा भाई बहुत बढ़िया, इसको चाहो थोड़ा और अच्छा करके लिख लो, जैसे कि एक्स स्क्वायर कॉमन आ रहा है ना, टेक इट कॉमन, थोड़ा अच्छा हो जाएगा राइट। कितना आएगा बताओ, ये हमारे पास हो जाएगा 3 times log of x plus 1, ठीक है, थोड़ा सा देखना इजी हो जाएगा, ओके ओके। और ये हमने कितना कैलकुलेट किया, f डैश x, ठीक है, हमें डबल डिफरेंशिएशन करना है, कोई टेंशन नहीं है भाई, थोड़ी जगह नीचे कम है तो यहाँ ऊपर कर देता हूँ, ठीक है, आई डू इट हेयर। सो f डबल डैश x, एक्स स्क्वायर को एक बार डिफरेंशिएट कर लो तो 2x आ गया, ये 3 log x प्लस 1 एज इट इज रहा, दूसरी बार में आपने एक्स स्क्वायर को एज इट इज रखा और जो बचा उसको डिफरेंशिएट किया, तो ये कितना मिला मुझे 3/x, ये भी आपका कैंसिल हो रहा है, ठीक है, तो ये बचा क्या, ये आपके पास आ गया 3x, ध्यान से देखो 2x प्लस 3x कितना हो गया, 5x हो गया, यानी कि अब डबल डैश x को मैं क्या लिख सकता हूँ बताओ, अगर मैं x को कॉमन ले लूँ तो ये मेरे पास 3 × 2 = 6 log x तो हो गया ना, 6 log x तो हो ही गया, और ये 2x प्लस 3x 5x हो गया, तो ये प्लस 5 हो गया, क्या यही है क्या, हाँ बिल्कुल है ना, तो क्या ये दोनों ट्रू हैं, हाँ जी दोनों ट्रू हैं। क्या इसमें कोई रिलेशन है, log x था और यहाँ x